छोटू जी आपके लिए कॉल है, प्लीज कॉल का रिसीव कर लीजिए। आपका फोन के घंटी बार बार बज रहा है, कृपया आप जल्दी से जल्दी फ़ोन उठा लीजिए वरना फ़ोन कट जाएगा। किसी को बहुत ही अर्जेंट बात करना है आपसे, जल्दी से फ़ोन उठाइए वरना आपका फ़ोन कट जाएगा। छोटू जी आपका घंटी बार बार बज रहा है, आप कृपया करके फ़ोन उठाइए। छोटू जी प्लीज पिकअप द कॉल। छोटू जी पिकअप द कॉल।